भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। और हम लेखक भी नहीं हैं, गायक भी नहीं हैं, लेकिन कुछ पंक्तियां हैं जो मैंने हृदय से जोड़ी हैं। कुछ आज यहाँ देख के ऐसा लगा बहुत वर्षों बाद आई हूं मैं। जैसे ही प्रवेश किया नगर में तो देखा है अरे सजी फतेहपुर नगरिया, दुल्हन की तरह पूरा नगर सजा हुआ है। एक अलग उत्साह है हर लोगों में दिखाई दे रहा है। तो आके देखा अरे सजी फतेहपुर नगरिया सो जन जन में जय जय दर्शन होते हैं। हाँ सजी फतेहपुर नगरिया जन जन में जय जय दर्शन होते हैं। अरे फतेहपुर नगरिया जन जन में जय जय दर्शन होते हैं। हृदय में भाव आए ऐसे आरी चित्रकूट की रज में जैसे राजा राम बसत है। क्योंकि ऐसा कहते हैं कि चित्रकूट के कड़कड़ में भगवान राम का वास है। तो हृदय में ऐसे भाव आए अरे चित्रकूट की रज में जैसे राजा राम बसत है। ते सही धाम फतेहपुर के सही धाम फतेहपुर के कण में जय जय रमत है। सबकी सबकी हाँ सबकी लेत है खबरिया सो जन जन में जय जय दर्शन होते हैं। अरे हाँ सबकी लेत है खबरिया जन जन में जय जय दर्शन होते हैं। हरी सजी फतेहपुर नगरिया हरी जन जन में जय जय दर्शन हो। जरूर सरकार के श्री चरणों में एक बार